क्या तुमने सोचा जब भी हमें छींक आती है तो हमारी आँख क्यों बंद हो जाती है? इसका क्या लेना देना है आँख के साथ? तो देखो, पहले ये समझो कि हमें छींक क्यों आती है। अभी हमारी नाक में कुछ ऐसे पार्टिकल घुस जाते हैं, जैसे डस्ट, परफ्यूम वगैरह घुस जाते हैं और नाक में ब्रेक डांस करने लगते हैं और इरिटेशन करने लगते हैं। दिमाग के पास सिग्नल जाता है, दिमाग बोलता है कि ये पार्टिकल शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं और इन्हें फटाफट बाहर निकाल दो और हमें छींक आ जाती है ताकि वो गंदे पार्टिकल बाहर आ जाए। पता है, छींक एक बार आती है तो चलता है, पर ये तो रुकती ही नहीं है, बार बार आती रहती है। छींक आते हुए हमारी आँख इसलिए बंद हो जाती है क्योंकि वो गंदे पार्टिकल जो अभी अभी नाक से निकले वो आँख में न चले जाए। इसलिए छींक इतने प्रेशर के साथ आती है, सामने वाली की आँख में जाए, अपनी आँख में न जाए। और मुझे कमेंट में बताओ कि आप लगातार कितनी बार छींक मारते हो। इस वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब भी कर देना।